क्या आपको भी कभी जॉइंट्स में से पॉपिंग या क्रैकिंग साउंड सुनाई देती है? टेंशन मत लीजिए, मोस्टली ये नॉर्मल होता है। इसके दो रीजंस हो सकते हैं। पहला, हमारे जॉइंट्स में साइनोवियल फ्लूइड होता है जिसमें बबल्स बनते हैं एंड जब वो ब्रेक होते हैं तो हमारे जॉइंट्स में से पॉपिंग साउंड सुनाई देती है। दूसरा, कभी कभी हमारे जॉइंट्स में जो लिगामेंट्स एंड टेंडन्स होते हैं उनकी मूवमेंट से भी पॉपिंग साउंड सुनाई देती है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं? डेली बेसिस पे थोड़ा अपने आप को एक्टिव रखें, पानी ज़्यादा पीजिए, स्ट्रेचिंग एंड स्ट्रेंथनिंग पर ध्यान दीजिए। लेकिन अगर ये पॉपिंग साउंड्स के साथ आपको जॉइंट्स में से पेन या स्वेलिंग या स्टिफनेस फील होती है तो चिंता की बात हो सकती है। रिमेंबर, सिर्फ साउंड है तो नॉर्मल है। अगर साउंड के साथ पेन भी है तो विजिट योर फिजियोथेरेपिस्ट नाउ।